कल मेरे 5 मिलियन सब्सक्राइबर हो चुके थे। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी खुशी हुई। घर वालों को बताया, बेगम की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। सब ने नफल पढ़े, अल्लाह का शुक्र अदा किया, सब्सक्राइबर को थैंक्स बोला। मैं और मोहम्मद बाजार चले गए, पकाने के लिए गोश्त लेकर आए। अदरक, लहसुन, प्याज, टमाटर काटे, गोश्त पकने के लिए चूल्हे पर रख दिया। मैं और जैनब नान लेने चले गए। वापस आने तक गोश्त भी पक गया। सब घर वालों को दावत दी। बेगम प्लेटों में डालते गए, मैं तकसीम करता गया। खाने से पहले अल्लाह का नाम लिया, खाने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा किया। इस्लाम में सबसे अच्छा अमल यह है, तुतीमुत्ताम, एक दूसरे को खाना खिलाना, वतुकरियुस्सलाम, एक दूसरे को सलाम करना।